अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू बैक माय ब्लॉग शहरियार तनवीर शेख खान। गाइस, हमने आपको बताना भूल गए थे कि हम बर्ड लेकर आए हैं सॉरी इसके लिए। ये देखें, आए आपको ये एक महीना हो गया हमने ये लेके आए हैं। ये देखें, ये देखें, ये दो इधर बैठे हुए हैं, तीसरा पता नहीं नजर नहीं आ रहा, इधर ही कहीं बैठा होगा। और एक आपको सोचना खबर बताएं कि हमारा तोता एक्सपायर्ड हो गया। चलें अब आपको मास्टर केज की तरफ लेकर चलते हैं। यार आप लोग सरप्राइज और लाइक नहीं करते, बड़ा बुरा लगता है। एक बड़ा पकड़नी तो पड़ती है। ये देखिए, हमने सुबह छत धोई है, देखे कितनी यारी छत हो गई है। ये देखे, ये चिक्स वही हैं। ये देखे, चिंटू ने पहले भी चिक्स निकाले थे। एक की साथ को पकड़ कर दिखा, इधर दिखा। ये देखे, ये भी हेलो कर रहा है आपको। चले आ जाए। ये देखें, ये इनको भी देख रहे हैं अब आप। ये जो वो पहले अंडे पे नहीं बैठी हुई थी, वो उनसे पहले मुर्गी अंडों पर बैठी हुई थी ना, ये वो अच्छे बच्चे हैं। एक को निकाल, इसको पकड़ कर दे। ये कितना तेज भागती है। चला जा। अब आपको कबूतर दिखाते हैं। इनको बंद कर दो इनको। गाइस, ये देखो, इसको पकड़, इसको। ये देखें, ये माशाल्लाह 1 महीने पहले निकला। ये देखो माशाल्लाह कितना बड़ा हो चुका है। दिखा दो ना, क्या दिखा यार, वो तेरे बिना नहीं डालेगा। ये देखें, ये भी अंडे पे बैठी हुई है। ये देखें, ये अभी अंडों पर बैठी हुई है। ये देखें, इसके घोंसले में रखो। ये देखें, ये खुश अंडे पे बैठी हुई है। ये अब इस वाले को भी दिखा, इसको भी दिखा, इस वाले को। घोंसले के अंदर डाले उसे। ये देखें, ये हमारा ये देखें, ये वाइट कबूतर है। इसको भी हमने ये भी कब का निकला हुआ है। दिखा दिया। देखें गाइस, अब आपको हम अपने राजा रानी दिखाने वाले हैं। राजा रानी खत्म हुई कहानी।